नमस्कार, मैं पलक त्रिवेदी और आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज डिजिटल। उत्तर प्रदेश के वाराणसी शहर के रोहनिया थाना क्षेत्र में स्थित एक गोदाम में बुधवार को छापेमारी के दौरान लगभग 2 करोड़ रुपए के मूल्य की कोडीन युक्त प्रतिबंधित कप सिरप के 93,000 शीशियां बरामद की। पुलिस आयुक्त प्रमोद कुमार ने बताया कि प्राप्त सूचना के आधार पर पुलिस टीम ने भदवर इलाके में छापेमारी के दौरान ये चीजें बरामद की है। शराब का इस्तेमाल नशे के लिए किया जाता है। सूचना जो प्राप्त हुई थी हमारे जो यहाँ पे एएनटीएफ की टीम है और जो हमारी लोकल पुलिस है कि एक जो भदवर में यहाँ पे एक गोडाउन है, यहाँ पे इलीगल तरीके से जो कफ सिरप है, कोडीन एलिमेंट है, उसको यहाँ पे स्टोरेज किया गया है। कुमार ने बताया कि इस एक व्यक्ति को हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही है। गोदाम के मालिक महेश सिंह को पकड़ने के लिए टीम बनाई गई है। इसके अलावा औषधि विभाग और एएनटीएफ की टीम को भी बुलाया गया है। उन्होंने बताया कि बरामद उत्पादों में ब्रांड के कप सिरप की बोतलें भी हैं और दोनों ब्रांड में कोडीन की मात्रा है। यहाँ पे भारी मात्रा में जो सिरप है वो मिली है। इसमें 2 ब्रांड बेसिकली हैं, एक लैबोरेट ब्रांड है और एक अबॉट ब्रांड है, और दोनों का एलिमेंट जो है कोडीन है। कुमार ने बताया कि बरामद किए गए कप सिरप की खेप गाजियाबाद से चंदौली से लाई जानी थी, जिनमें से नीचे बने गोदाम में सिरप रखी गई थी। पुलिस से ट्रक विभाग और एएनटीएफ की टीम की संयुक्त कार्रवाई में ये बरामदगी की गई है। पुलिस से मौके पर जांच पड़ताल में मिल गई है। इनके जो बिल जो हम लोगों ने अभी चेक किए हैं वो पता चला है कि गाजियाबाद से चंदौली के लिए जाना था इसको, और यहाँ पे स्टोरेज किया गया था। जहाँ से निकली है वहाँ के लिए भी हम लोगों ने वहाँ पे बता दिया, और जहाँ जाना था वहाँ के लिए भी चंदौली में वहाँ पे भी हम लोगों ने टीम को बता दिया। वहाँ पे भी हम लोग देख रहे हैं कहीं और तो स्टोरेज नहीं है। आशंका जताई जा रही है कि 100 करोड़ के कप सिरप कांड के सरगना से इस बरामद किए गए तार को जोड़ सकते हैं। एक आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। बता दें कि 100 करोड़ रुपए के कप सिरप मामले की जांच के लिए एसआईटी का गठन हो चुका है। की जांच और प्रतिबंधित सिरप के सरगनों के लिए एसआईटी गठित हुई से प्रयुक्त होने वाले कप सिरप को 26 वर्गों के खिलाफ वाराणसी में मुकदमा दर्ज हो चुका है। राजस्थान, झारखंड, पंजाब, दिल्ली सहित पश्चिम उत्तर प्रदेश में बिहार और बंगाल तक फैला है। सिंडिकेट के सरगना सोम जायसवाल के खिलाफ भी मामला दर्ज है। वाराणसी और गाजियाबाद में भी मुकदमा दर्ज। फिलहाल इतना ही। ऐसा जानकारी खबरों के साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए।